बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बर्ड के में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है, जैसे आप सबको पता है कि गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है और हमारे परिंदों का भी बुरा हाल हो रहा है। तो इस मौसम में अपने परिंदों की कैसे हिफाजत की जाए, इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हमारा इस चैनल बर्ड केयर को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मैं एक और रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो एंड तक लाजमी देखा करें, ताकि आपको मुकम्मल ना वीडियो की समझ आए और आप अपने परिंदों की अच्छे से ना देखभाल करें, उनकी अच्छे से ख्याल रखें। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चला जाऊँ कि जब भी मौसम तब्दील होता है तब भी अपने परिंदों की हिफाजत करनी होती है। जब मौसम तब्दील हो जाता है फिर भी आपने मौसम के हिसाब से अपने परिंदों की देखभाल करनी होती है। यानी सर्दियों में अपने परिंदों को गर्म खुराकें देकर बचाना होता है सर्दी से, तो गर्मी में अपने परिंदों को अपने ठंडी खुराकें दे के बचाना होता है गर्मी से। इसे सर्दी की निस्बत गर्मी में बहुत ज़्यादा एहतियात करनी पड़ती है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा डेंजरस होती है सर्दी की निस्बत। वैसे सर्दी भी इतनी कम नहीं होती परिंदों के लिए, फिर भी गर्मी ज़्यादा अपने परिंदों के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती है। तो मैं सबसे पहले आपको ये बताता चला जाऊँ कि अपने परिंदों को ठंडी खुराकें दें, जिसमें धनिया आ गया, पुदीना आ गया, खीरा आ गया, गाजर आ गई, बंद गोभी के पत्ते आप अपने परिंदों को डाल सकते हैं। उसके अलावा सलाद के पत्ते डाल सकते हैं अपने परिंदों को। उसके अलावा आप गंदम को भिगो दें रात भर, वो सुबह जब देखेंगे नरम हुई हो, आप अपने हाथों से दबा कर देखें कि ये नरम हो गई है। जब गंदम नरम हो जाए तो वो अपने परिंदों को प्रोवाइड करें। इससे आपके परिंदे हेल्दी भी होंगे और परिंदे गर्मी से भी बचे रहेंगे। तो आपने गंदम देनी है। उसके अलावा आपने गर्म खुराकें वो अपने परिंदों को नहीं देनी। तो आप कोशिश करें कि अपने परिंदों को ठंडा माहौल दें। उसके अलावा आपने अपने परिंदों के पानी का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है, और उनके गंदगी यानी ट्रे वगैरह का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। ना ही पानी आपने गिराना है अपने केज के अंदर। गर्मी बहुत जल्दी वायरस फैल जाता है, तो आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है इस गर्मी में। तो आप कोशिश करें कि गर्मी के दिनों में एक मिट्टी का बर्तन ले लें, उसमें अपने परिंदों को पानी डाल के केज के अंदर रख दें। उसके वजह से आपके दो फ़ायदे हो गए, आपके परिंदे उसके अंदर नहाएंगे भी, और आपके परिंदे ठंडा पानी पिएंगे, क्योंकि मिट्टी का बर्तन होता है वो ठंडा होता है, वो उसमें पानी भी ठंडा रहता है। उसकी निस्बत प्लास्टिक होता है वो पानी इतना जल्दी ठंडा नहीं रहता, वो जल्द ही गर्म हो जाता है। तो आपने अपने परिंदों की हिफाजत करनी है इस मौसम में। तो गर्मी से आपने अपने परिंदों को महफूज रखना है। तो पानी आप कोशिश करें कि एक मिट्टी का बर्तन ले लें, उसके अंदर अपने परिंदों को डाल के मुहैया करें। उससे आपको दो फ़ायदे होंगे आपके परिंदों को, कि पहला तो जब भी वो आप उनको मुहैया करेंगे पानी, उसमें मिट्टी के बर्तन में ठंडा रहेगा, और दूसरा ये कि आपके परिंदे नहाएंगे उसके अंदर, यानी शावर लेंगे, वो नहाएंगे, अपने आप को तरोताज़ा करेंगे गर्मी से बचाने के लिए। तो आपने मिट्टी का बर्तन रख लेना, उसमें अपने परिंदों को मुहैया करना है। तो आपने गर्मी के मौसम में जब के परिंदे मुंह खोल के हाँफना शुरू कर देते हैं, सांस लेना शुरू कर देते हैं, ऐसी कंडीशन में आप अपने परिंदों को ORS किसी भी मेडिकल स्टोर से ले लें। वो अपने परिंदों के हिसाब से पानी में हल करके अपने परिंदों को दें, और आपके परिंदे पिएंगे तो इंशाल्लाह आपके परिंदे हेल्दी रहेंगे, फिट रहेंगे, तो गर्मी से बचे रहेंगे। तो यही थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और हमारे इस चैनल बर्ड केयर को सब्सक्राइब कर दें।